श्री सर्बानंद सोनोवाल। मैं सर्बानंद सोनोवाल लोकसभा सदस्य निर्वाचित हुआत ईश्वर नाम शपथ खाए कौ जे विधि द्वारा स्थापन करा भारत संविधान प्रति मैं प्रकृत विश्वास और निष्ठा पोषण करिम। मैं भारत प्रभुत्व और अखंडता अक्षुण्ण राखिम और मैं ग्रहण करा कर्तव्य श्रद्धापूर्वक निर्वाहन करिम। এয়া ডিব্ৰুগড়ের সাংসদ সর্বানন্দ সোণোৱাল অসমীয়া ভাষাতে এতিয়া শপথ বাক্য পাঠ করিলে, শপথ গ্রহণ করিলে আজি আনুষ্ঠানিকভাবে। কেন্দ্রীয় বন্দর, জাহাজ আর জল পরিবহন মন্ত্রী সর্বানন্দ সোণোৱালের শপথ। ডক্টর वीरेंद्र कुमार, मैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। রাজ্যবাসীর সপোনক কুঠারাঘাত করে প্রতীক্ষা জেলায় এনআরসিত লাখ লাখ বিদেশীর নাম অন্তর্ভুক্ত করার অভিযোগ হিতেশ দেবশর্মার। তার বিপরীতে অজ্ঞাত কারণত প্রতীক হাজেলায় স্বদেশী খাড়াশাস্তি করার অভিযোগ এনআরসির প্রাক্তন সমন্বয়কগুলির। কাজে প্রতীক হাজেলার বিরুদ্ধে কঠোর তদন্ত করে এনআরসি পুনরীক্ষণের প্রধানমন্ত্রীক উচ্চতম ন্যায়ালয়ত আর্জি জানানোর আহ্বান। ষাটি দশকত বিমলা প্রসাদ চলিহার দিনত প্রায় 180,000 তেতিয়ার ইস্ট পাকিস্তানি মানুষ অসমৰ পৰা বহিষ্কাৰ কৰা হৈছিলে। সেইখিনি মানুহ বহিষ্কাৰ হ'ল, আকৌ পাছত ঘূৰি আহিলে অসমলৈ। সেইখিনিৰ ওপৰত কিন্তু এনআৰচি অথৰিটিয়ে কোনো ব্যৱস্থা নল'লে, তেওঁলোকৰ নাম কটা যাব লাগিছিলে। বহুদিন গাপ লাগি থকাৰ পাছত এনআৰচি পুনৰীক্ষণৰ প্ৰসংগত প্ৰধানমন্ত্ৰীলৈ পত্ৰ লিখি হিতেশ দেৱশৰ্মাই উত্তাল কৰিলে ৰাজ্যৰ ৰাজনীতি। চমৰীয়া চক্ৰত 64,000 লোকৰ নাম থলুৱা হিচাপে অৰিজিনেল ইনহেবিটেণ্ট হিচাপে এনআৰচিত ভৰাই দিয়া হৈছিলে। যিটো এলেকা সেইটো সম্পূৰ্ণ সংখ্যালঘু অধ্যুষিত। সংখ্যালঘু মানুহখিনি কেনেকৈ স্থানীয় মানুহ হ'ব পাৰে, থলুৱা হ'ব পাৰে? শ্রী প্রহ্লাদ যোশী।
ಪ್ರಹ್ಲಾದ್ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಜೋಶಿ ಎಂಬ ಹೆಸರಿನವನಾದ ನಾನು ಲೋಕಸಭೆಯ ಸದಸ್ಯನಾಗಿ ಚುನಾಯಿತನಾದವನಾಗಿ ಕಾನೂನು ಮೂಲಕ ಸ್ಥಾಪಿತವಾದ ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನಕ್ಕೆ ಸತ್ಯ ಶ್ರದ್ಧೆಯನ್ನು ಮತ್ತು ನಿಷ್ಠೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿರುತ್ತೇನೆಂದು ಭಾರತದ ಸಾರ್ವಭೌಮತ್ವವನ್ನು ಮತ್ತು ಅಖಂಡತೆಯನ್ನು ಎತ್ತಿ ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆಂದು ಮತ್ತು ನಾನು ಈಗ ಕೈಗೊಳ್ಳಲಿರುವ ಕರ್ತವ್ಯವನ್ನು ಶ್ರದ್ಧಾಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತೇನೆಂದು ದೇವರ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಮಾಣ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. এয়া প্ৰহ্লাদ ভেংকটেশ যোশী, কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী, খাদ্য ৰাজহুৱা বিতৰণ ব্যৱস্থাৰ বিভাগৰ কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী প্ৰহ্লাদ যোশীৰ শপত গ্ৰহণ। শ্ৰী জুৱাল ওৰাম, ମୁଁ ଜୁଏଲ ଓରାମ ଲୋକସଭାର ସଦସ୍ୟ ରୂପେ ନିର୍ବାଚିତ ହୋଇ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନାମରେ ଶପଥ କରୁଅଛି ଯେ ମୁଁ ବିଧି ଦ୍ୱାରା ସ୍ଥାପିତ ଭାରତର ସମ୍ବିଧାନ ପ୍ରତି ଶ୍ରଦ୍ଧା ଓ ନିଷ୍ଠା ରଖିବି। ମୁଁ ଭାରତର ସାର୍ବଭୌମତ୍ୱ ଓ ଅଖଣ୍ଡତା ଅକ୍ଷୁର୍ଣ୍ଣ ରଖିବି ଏବଂ ଯେଉଁ ପଦ ଗ୍ରହଣ କରିବାକୁ ଯାଉଅଛି ତାହାର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଶ୍ରଦ୍ଧାପୂର୍ବକ ନିର୍ବହନ କରିବି। এয়া কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী জুৱাল ওৰাম শপত গ্ৰহণ কৰিছে লোকসভাৰ সদস্য হিচাপে। কেন্দ্ৰীয় জনজাতি পৰিক্ৰমা দপ্তৰৰ মন্ত্ৰী জুৱাল ওৰামৰ শপত গ্ৰহণ। শ্রী গিরিরাজ সিং, মাই গিরিরাজ সিং, যে লোকসভা কা সদস্য নির্বাচিত হুয়া হুঁ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की संप्रभुता अखंडता अक्षुण रखूँगा। जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। কেন্দ্ৰীয় পঞ্চায়তীৰাজ দপ্তৰৰ মন্ত্ৰী গিৰিৰাজ সিঙৰ শপত গ্ৰহণ। শ্রী জ্যোতিরাদিত্য এম সিন্ধিয়া,
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, टेलीकॉम मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधियार शपथ ग्रहण। श्री भूपेंद्र यादव, मैं अन्नपूर्णा देवी, जो लोकसभा की सदस्य निर्वाचित हुई हूँ, ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगी तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाली हूं उसे कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी। श्री किरेन रिजिजू, मैं किरेन रिजिजू, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत के प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। अरुणाचल बीजेपी सांसद केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजूर शपथ ग्रहण। डॉक्टर मनसुख मंडाविया, मैं डॉक्टर मनसुख मांडविया, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा।
या केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया शपथ ग्रहण। श्री जी किशन रेड्डी, गंगापुरम किशन रेड्डी अनु नेनु लोकसभा सभ्युनिगा एन्नुकोबडिनंदुन चट्टरीत्या नेलकोल्पबडिन భారత సంవిధానం పట్ల యథార్థమైనటువంటి భక్తి విశ్వాసములు కలిగి ఉంటానని, భారతదేశపు సర్వసత్తాక అధికారమును అఖండతను సమర్థిస్తానని, నేను స్వీకరించబో కర్తవ్యమును శ్రద్ధాశక్తులతో నిర్వహిస్తానని దైవసాక్షిగా ప్రమాణం చేస్తున్నాను. జి కిషన్ రెడ్డి కేంద్రీయ మంత్రిగరాకీ శపథ గ్రహణ আনুষ্ঠানিকভাবে শপথ ললে জি কিষাণ রেড্ডি। श्री चिराग पासवान, मैं चिराग पासवान जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक निर्वहन करूंगा। কেন্দ্রীয় মন্ত্রী চিরাগ পাসওয়ানের শপথ গ্রহণ, মোদী 3.0 খাদ্য সংসাধন দপ্তরের মন্ত্রীর দায়িত্ব লাভ করেছে চিরাগ পাসওয়ান। শ্রী সি আর পাটিল, સી આર પાટિલ લોકસભાના સભ્યપદે ચૂંટાવાથી ઈશ્વરના સોગંદ લઈને જાહેર કરું છું કે કાયદાથી સ્થાપિત થયેલા ભારતના બંધારણ પ્રત્યે હું સાચી શ્રદ્ધા અને નિષ્ઠા રાખીશ. હું ભારતના સાર્વભૌમત્વ અને અખંડતાને સુરક્ષિત રાખીશ અને જે પદ હું ધારણ કરવાનો છું તેની ફરજો શ્રદ્ધાપૂર્વક બજાવીશ. সি আর পাটিলে কেবিনেট মন্ত্রীরূপে শপথ লৈছে আর লোকসভার সদস্যরূপে ইয়া শপথ গ্রহণ।
मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट इंडिपेंडेंट चार्ज श्री राव इंद्रजीत सिंह, मैं इंद्रजीत सिंह जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं, उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। राजा राव इंद्रजीत सिंह कैबिनेट मंत्री लोकसभा सदस्य रूपे शपथ ग्रहण। डॉक्टर जितेंद्र सिंह, मैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह लोकसभा का सदस्य चुने जाने पर परमेश्वर की हाजर नाजर रखिए सगंध चकना जे मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान अटल विश्वास ते पूरी निष्ठा बनाइए रखंग। भारत की प्रभुता ते खंडता की मैं सबने थवा उपर मनंग ते जिहड़ी जिम्मेवारी मिकी सौंपी जा करदी है उसी में बड़ी ईमानदारी कन्ने निभांग। केंद्रीय विज्ञान और प्रजुक्ति विद्या मंत्री जितेंद्र सिंह शपथ ग्रहण।